हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरा इस यूट्यूब चैनल में। आज मैं आपको एक चार्जिंग जैक चेंज करने के लिए बता रहा हूँ। वो आप देख सकते हैं बोर्ड को किस तरह मैंने चारों तरफ से मतलब क्रिटिकल है, देख सकते हैं। देखिए चार्जिंग जैक है, देखिए इधर है कॉलर सेंसर, एलईडी लाइट, और जस्ट इसका पीछे देखिए कैमरा का एक कनेक्टर है, और यहाँ पर है ये डिस्प्ले चार्जिंग का सॉकेट है। ठीक है, तो फ्रेंड इसको किस तरह चार्जिंग जैक को चेंज करना है, किस तरह को इसको जैक को चेंज करना है, आइए हम देखते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हमको जैक को निकालना पड़ेगा। तो जैक को निकालने के लिए इसे इसमें अब गर्म करके हमको जैक को निकालना पड़ेगा। ठीक है, तो आइए एसएमडी मेरा गर्म हो रहा है। तो फ्रेंड हीट यहाँ कर रहे हैं, तो आप यहाँ देख सकते हैं कि सेंसर है, इसलिए हम इसको बचाव के लिए इसमें सेंसर के जस्ट बगल में हम एक कॉइन रख देते हैं। ठीक है, क्योंकि उस पर वो हीट पड़े ना। तो आइए इस जैक को निकालते हैं। तो फ्रेंड ये देख सकते हैं मैंने जैक को निकाल दिया है। ठीक है, तो देखिए तो ठीक है, तो ऐसे आइए से अब इसे फ्रेश कर कर हम अब नया जैक लगाने का प्रयास कर रहे हैं। तो फाइनली फ्रेंड देखिए मैंने इसका ये दो को जो मेन पॉइंट होता है होल कर लिया है, और जो शोल्डर है उसको ड्राई सोल्ड कर दिया है। ठीक है, और आइए अब इसमें किस तरह से इसको जैक को लगाया जाए वो भी मैं आपको बताता हूँ। ठीक है, तो फाइनली फ्रेंड देखिए ये इसका नया वाला जैक है, तो इसे कैसे फिर लगाया जाए वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो जैक लगाने से पहले मैं बार बार बोलता हूँ कि इसमें पेस्ट लगाकर पहले इसमें सोल्डर करें, ताकि आपका जो जॉइंट है बहुत बढ़िया तरीक़ा से पकड़े। तो देखिए हम लगा रहे हैं पेस्ट। और इसको इस तरह से पकड़ के मेरा सोल्डर हो गया। अब इसको यहाँ सोल्डर नहीं करना फ्रेंड। ठीक है, यहाँ नहीं करना है, क्योंकि यहाँ करेंगे तो फिर हमको हॉट मारना पड़ेगा, हॉट गन से एसएमडी चलाना पड़ेगा, जो कि एसएमडी चलाएंगे तो फिर तो होगा नहीं, इसलिए हमको इसी तरह रख के सोल्डर करना पड़ेगा। ठीक है, और एक बात मैं बता दूं कि यदि आप इसमें आपको थोड़ा सा भी डर लग रहा है कि ना इस करने से ये हो सकता है, तो रिक्वेस्ट है कि मत करें उसे।
क्या है कि ज़रा भी प्रिंट उखड़ने से बहुत दिक्कत हो सकता है, ठीक ना। और अगल बगल आप देख ही सकते हैं, देखिए पूरा सामान है। तो आइए इसको बैठा लेते हैं। ये पीछे का लेग जो है ना, पीछे का लेग डिस्टर्ब कर रहा है, तो इसको हम रिमूव कर देते हैं, ठीक है, उठा के। देखिए मेरा उसको मैंने रिमूव कर दिया है, ठीक है। इसको थोड़ा सा पुश कर देते हैं ताकि ये खुले नहीं। चलिए, हो गया। देखिए अब ठीक है मेरे। तो आइए इसे अब सोल्डर करते हैं। ये 1110 मॉडल है। हाँ इस सबको लेग को बढ़िया सबको बैठाना है, ठीक है। क्या है कि सारा खेला लेग पर ही है। यदि लेग जो बढ़िया से नहीं बैठा तो फिर आपको दिक्कत हो सकता है। तो चलिए हम फटाफट लेग को बैठा लेते हैं। तो देखिए चारों तरफ इसका लेग मैंने बैठा दिया है, ठीक है। अब आइए इसका जो पिन होता है उसमें सोल्डर करना है, ठीक है। यहाँ जगह नहीं है सोल्डर करने का, तब पर भी देखिए मैं करने का प्रयास कर रहा हूँ। कैमरे में तो फ्रेंड इतना साफ आप नहीं देख पाएंगे, लेकिन
यहाँ हम देख रहे हैं कि चलिए मेरा शोल्डर बढ़िया से सोल्डिंग हो चुका है। अब मैं आपको इसका चार्जर का वोल्टेज चेक कराता हूँ कि काम कर रहा है कि नहीं। तो ये देखते हैं एक बार चेक करके मीटर से। देखिए ठीक है, मेरा ये सक्सेस हो चुका है। तो आइए इसे बोर्ड में लगा के भी देखते हैं। तो फ्रेंड मेरा ये सब जो है देखिए सेट कर दिए हैं। अब आइए इसको हम बैटरी लगाकर देखते हैं। लगाने से पहले एक बार बैटरी भी चेक कर लेते हैं कि कितना वोल्ट चार्ज है। बैटरी मेरा लगभग ठीक है, बैटरी में कोई दिक्कत नहीं है। देखिए सक्सेस हो गया। तो ये वीडियो फ्रेंड आज के लिए इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद है प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नया चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मैं ऐसा वीडियो आपके पास लाते रहूं। तब तक के लिए थैंक यू।